यहाँ पर यह पुलिस वाला अपने सर को रिक्शे पर बैठकर उन्हें खींच रहा होता है। तभी वह बेचारा थक जाता है और बोलता है कि सर अब मैं आपको खींच नहीं पाऊंगा, मैं बहुत ज्यादा थक चुका हूँ, मुझे थोड़ा पीने के लिए पानी दे दीजिए। उसके सर बोलते हैं चल अभी थाने पर पहुंचेंगे तब पानी पीना, और तू वैसे भी कोई काम नहीं करता, मेरी हर बात सुनाकर नहीं। ऐसे लोग मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो उनके सामने हाथ जोड़ने लगता है पर उनके सर नहीं मानते। तो आगे क्या हुआ जानने से पहले महादेव का नाम लेकर इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तभी वहाँ पर उसका बेटा जाता है और वह बोलता है मैंने आपकी इस सारी करतूत की वीडियो बना ली है और अब मैं ऊपर कोर्ट में केस करूंगा जिससे आपकी नौकरी भी जा सकती है।